एक ऐसा मंदिर जहाँ की सीढ़ियों से आती है गंगा मैया के बहने की आवाज़ और शिवलिंग पर उभरती है भिन्न भिन्न देवी देवताओं की आकृतियाँ। चलिए जानते हैं इसके बारे में। लेकिन अगर आप भी अपनी संस्कृति पर गर्व महसूस करते हैं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं। उत्तर प्रदेश के जिला हापुड़ में बना यह मंदिर एक ऊंचे टीले पर स्थित है और कहा जाता है कि गंगा मैया का विस्तार पहले यहाँ तक था। इस मंदिर में माँ गंगा की प्रतिमा, ब्रह्मा जी और शिवलिंग के दर्शन किए जा सकते हैं। अचंभे की बात यह है कि इसकी सीढ़ियों पर चलने पर या पत्थर मारने पर ऐसी आवाज़ें आती हैं जैसे आपने पत्थर किसी पानी में मारा है। लोग कहते हैं कि कान लगाकर सुनने पर ऐसा प्रतीत होता है मानो गंगा मैया नीचे से ही बह रही है। यहाँ के शिवलिंग में प्रतिवर्ष एक अंकुर उभरता है और जब अंकुर फूटता है तो उस पर विभिन्न देवी देवताओं की आकृतियाँ नजर आती है।